इसका अर्थ है वो भगवत तुल्य है जिसने सबको अभयदान दिया। खाक चौक में महाराज जी के यहाँ, पहाड़ी बाबा महाराज के यहाँ, कुठार में कुछ अन्न के बर्तन खुले रखते थे महाराज जी, जान के। कोई ढक दे तो उससे बहुत नाराज होते, तेरे बाप का क्या जा रहा है, क्यों बंद कर दिया? महाराज जी चूहा खाते हैं, लेंड़ी करते, इसलिए तो खोल के रखा गया है, चूहे खूब खाएं। उनके व्यापार चल रहा है कि खेती हो रही है चूहों के, खूब खाएं, और नहीं खाएंगे तो सब कपड़ा काटेंगे और नुकसान करेंगे, खाने दो उनको। और रसोई भगवान को भोग लग जाता, मंदिर का थाल आ गया, प्रसाद आ गया, तो महाराज जी थोड़ा सा साग लेते थे, और प्रसाद का, थाल का थोड़ा महाप्रसाद भात, थोड़ा भात लेते, और प्रायः एक लंगोटी लगाए बैठे रहते थे नीम के पेड़ के नीचे। तो अपने जीभ ऐसे ऐसे बोलते, चक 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 जीभ से करते, और बोलते तो तमाम गिलहरी, जामुन के पेड़ की, कदम्ब के पेड़ की, नीम के पेड़ की, 50 गिलहरी, कहाँ से इतनी गिलहरी आती थी, वो गिलहरी सब तखत पे चढ़ जाती, ए लग रही है, लग रही, लग रही, देख नाखून लग रहे हैं, नाखून लग रहे हैं, वो उघारे पुघारे बैठे, उन्हीं के ऊपर चढ़ती थी महाराज जी, जटाओं पे चढ़ रही है, सबको अपने हाथ से चावल खिलाते थे। फिर वो कटोरा धो के रख देते, और परमहंस महात्मा थे, उनकी अपने नारियल का इतना सा पात्र था, उसी में भर लेते थे, उसी में से उठे खिलाते रहते थे, सब जगह वो कर देती थी। लुटिया में पानी था, उससे धुलाई कर देते, उसको धो देते अपनी पात्र को, फिर देख लो खाली हो गया, जाओ जाओ अपने जाओ, घूमो फिरो जाओ, चले जाते। सवेरे ठीक 6:30 से 7 के बीच में चिड़ियाँ आती, गलगलिया, वो महाराज जी कोठरी में होते तो चोंच से, पंजा से कोठरी पे, किवाड़ पे प्रहार करती, आवाज करती, ची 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 आवाज करती। जैसे ही महाराज जी फाटक खोलते तब तक उनके ध्यान से उठने का समय हो जाता था। फाटक खोलती, सैकड़ों पक्षी भीतर कमरे में, उनको फिर नमकीन खिलाते थे, बढ़िया नमकीन। एक बार नमकीन उन्होंने डाला और पक्षी खाए नहीं, नाराज होके चले गए पक्षी, गलगलियां नाराज होके चली गई। महाराज जी ने हमको बुलाया, अमुकदास, हाँ, बोले देखो सब नमकीन पड़ा है, गलगलियों ने खाया नहीं। महाराज जी क्यों नहीं खाया, तुम बताओ पंडित हो, क्यों नहीं खाया? महाराज जी पता नहीं क्यों नहीं खाया। कहते अरे देखो, मनुष्य की जबान नहीं बिगड़ती है, पक्षियों की भी जबान बिगड़ती। इनको हम घी का बढ़िया नमकीन खिलाते थे, और घी खत्म हो गया तो तेल का नमकीन बनाया था, तो तेल की गंध पाने से नहीं खाया इन्होंने, इनकी जबान बिगड़ गई है। अरे राम राम राम, बताओ, निराश चली गई चिड़िया, अरे राम राम, ओहो बड़ा खराब हुआ, चिड़िया सब निराश चली गई, इनका बेचारों का क्या और धंधा, चिड़ैया निराश चली गई, ऐसे दुखी हो गए। फिर बोले, आओ रे चिड़ैया, आओ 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 आओ, बढ़िया माल खिलाएंगे, नमकीन क्या करोगी खा के, बढ़िया माल खिलाएंगे। एक किशमिश का पैकेट खोला, उसको धोया, धो करके, आओ रे चिड़ैया, आओ आओ, सब चिड़िया फिर घुस गई, किशमिश खिलाई सब। सर्वभूत हिते रता ते प्राप्नुवन्ति मामेव सर्वभूत, इसको कहते अभयम। बंदरिया का बच्चा कोई जाली में घुस जाए, कमरे में बंद हो जाए, और आप चले जाओ तो बंदर बिना चीरे फाड़े छोड़ेंगे नहीं। और कई बार ऐसा हुआ, वो नीचे हॉल था, उसमें बंदर घुस गया, कोई बच्चा फंस गया, उसने चिचियाना शुरू किया, और बंदर तमाम इकट्ठे हो गए। अब कैसे उसको बाहर निकालें? हम लोगों में किसी की हिम्मत नहीं होती। महाराज जी ऐसे ही गोविंद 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 करते, और बंदर उनको खो खो करते, लेकिन कोई नहीं छूता, कोई पास में नहीं, वो जानते थे कि ये तो सब हमारे ही हैं। सर्वभूत तेरता। और महाराज जी, ए चल बाहर निकल,
घुस गया भीतर, जा जा बाहर। वृद्ध शरीर था, जुकाम खांसी प्राय हो जाता था महाराज जी को, कफ हो जाता था, तो कफ का सिरप महाराज जी ले रहे थे। एक बंदरिया नीम पे बैठी, उसने छींका और खांसा भी। अरे इसको जुकाम हो गया, खांसी हो गई। अब बताओ ये बेचारी कहाँ जाएगी दवाई लेने हॉस्पिटल में। ए बंदरिया, खांसी है गई है, जुकाम हो गया है। बंदरिया बोली अच्छा देखो कह रही है, आजा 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 चाट ले। ये बहुत बढ़िया दवाई है, गीता डॉक्टर ने दे के गई है, बहुत बढ़िया दवाई है। तो अपने वो नारियल का ही पात्र रहता था, उसी में सिरप उसी से सब पाते थे वो। तो उसके ऐसे उंगली चाट चाट के, ले चाट ले, ले चाट चाट चाट, वो चाट रही। दूसरे दिन महाराज जी ने जैसी दवाई लेने का समय, फिर वो आ गई बंदरिया, देखो फायदा पड़ गया इसको, देखो दवाई लेने आ गई, समय से आ गई दवाई लेने। आजा आजा ले जा दवाई ले जा। ये क्या है? ये है सभी प्राणियों को अभय दान दे देना, सभी प्राणियों में अपने इष्ट का दर्शन करना। राम कृष्ण की प्यारी गैया, सारे जग की माता है। राम कृष्ण की प्यारी